नया और एक वीडियो में आपका सबका स्वागत है। आज मैं आप लोगों को दिखाएगा ये ट्रेन चिल्लर का ऑयल रिसीवर है। ऑयल रिसीवर के अंदर से ज़्यादा साउंड आ रहा था, इसके लिए उसको कट के देखेगा उसके अंदर क्या क्या हो गया। उसके लिए उसको पूरा स्क्वायर से ऐसा कटिंग करके उसका अंदर क्या है क्या ख़राब हो गया देखने का। ज़्यादा साउंड आता था अंदर से, ऐसा ज़्यादा वाइब्रेशन नॉइसी था, इसके लिए ऐसा काट के देख रहे। अभी दे ऑयल रिसीवर का अंदर का नीचे का जो हिस्सा है, ऑयल रिसीवर के अंदर नीचे ऐसा स्क्वायर में प्लेट जैसा रहता है, इसके अंदर कंप्रेसर, इसके अंदर ही ऑयल रहता है। ऑयल इधर से ऑयल लाइन के थ्रू, ऑयल फिल्टर के थ्रू कंप्रेसर को जाता है। इसको जो देखो ये प्लेट था अंदर, वो ये प्लेट रहता है, इसको इसका नीचे ही वो जो देखा था वैसा रहता है। ये देखो प्लेट ऐसे रख के ये प्लेट निकल गया था, इसको वजह से ज़्यादा वाइब्रेशन हो रहा था ये। अभी इसको रख के हम लोग इसको वेल्डिंग करेगा। वेल्डिंग करके उसके बाद में फिर जो हम लोग जो बार का कटिंग किया वो कवर लगाएगा। टाका मार दिया, उसको वेल्डिंग कर दिया। ऊपर जो दिखता है वो डिस्चार्ज है, कंप्रेसर से जो आते हैं वो डिस्चार्ज है। वो डिस्चार्ज से ऐसे सीधे आके ऐसा नीचे ये प्लेट में मारेगा। ये प्रेशर से ऑयल कंप्रेसर को जाएगा। ये ऑयल रिसीवर का अंदर का हिस्सा रहता है। ये वीडियो आप लोग को अच्छा लगेगा तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें मेरा चैनल को।